अस्सलाम वालेकुम, मैं मोहम्मद इरफान अपने यूट्यूब चैनल से। ये एक जनरल सुप्रीम का फुली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है। हम देखो इसमें एरर आ रहा है, E3 का एरर आ रहा है। देखें, ये E3 का एरर आ रहा है। ये देखें, इसमें E3 का एरर आ रहा है। हम आपको चेक करके बताते हैं ये क्या प्रॉब्लम है। ये देखो, हमने चेक किया, इसका डोर स्विच की प्रॉब्लम थी, ये ठीक हो गया। आप भी इससे फ़ायदा लें, डोर स्विच की चेक करके ठीक करें और इस फॉल्ट से फ़ायदा लें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।